इस ड्रेस को ज्वाइन करने के लिए 7 दिन की ट्रेनिंग दी जाती है। इससे अलग कुछ भी नहीं लिया जाता और एक ये सिखाया जाता है कि दूसरों के लिए हमने कैसे क्या करना है। अगर कोई डूब रहा है तो उसको कैसे बचाना है, कोई किसी घर में आग लगी, फैक्ट्री में आग लगी तो उसको कैसे बचाना है। और ऐसा कुछ भी नहीं है, किसी के लड़ाई के लिए नहीं है, ये बचाने के लिए फौज तैयार कर रखी है। मैं परविंदर कौर द फैक्ट आई के दर्शकों को मेरा नमस्कार। आइए जानते हैं कि युवा साथी मेरे साथ हैं, उनसे डेरा सच्चा सौदा के बारे में। सर आपका नाम? मेरा नाम वीरेंद्र है, नरवाना से हूँ मैं। सर आज आप क्या आज खास है डेरा सच्चा सौदा में? आप किस लिए आज डेरा सच्चा सौदा में आए हैं? आज डेरा सच्चा सौदा की दूसरी गद्दी नशीन शास्त्रनाम जी का जन्मदिन है, वो मनाया जा रहा है। खूनदान करके यहाँ पे लोग मना रहे हैं। क्या कार्य आज डेरा सच्चा सौदा ने किए हैं उनके जन्मदिन पर? आज उनके जन्मदिन पे एक तो ब्लड डोनेशन किया जा रहा है और बाकी हर तरह के काम तो कंटिन्यू चलते ही रहते हैं। जैसे कि उन्हें 133 कार्यों में से एक ग्रीनेस फौज तैयार कर रखी है गुरुजी ने, जो हमेशा मानवता भलाई के काम करती रहती है। आज मैंने भी उसकी एक मेंबरशिप ली है, ग्रीनेस जो वेलफेयर एसोसिएशन मैंने ज्वाइन की है आज, और बस कंटिन्यू चलता ही रहता है ये कारवां। सर ये जो फोर्स है, जितना मैं जानती हूँ कि ये जो फोर्स है ये एक बाबा जी ने बनाई थी, क्या ये फोर्स क्या करती है? ये हर तरह के मानवता भलाई काम करती है। जैसे फ्लड आती है उसमें लोगों को बचाती है, आग लग जाती है कहीं पे, सबसे पहले इन्हीं के जो हमारे ही इसी संस्था के लोग सबसे पहले पहुंचते हैं बिना किसी डोनेशन के, बिना किसी। सर जी थैंक यू सर।